Many people may think that medical is too much tough. Akasa Air's full medical procedure. What is psychometric test? How much does Akasa Air cost? Do we have to pay by our own or company will pay? Hello my beautiful people, how are you all? I hope you guys are doing great and I hope आप सबकी preparation बहुत अच्छे से चल रही होगी for cabin crew interview. And yes, I'm again back with another video and thumbnail देखिए आप लोग को पता चल ही गया होगा that what are we going to discuss today. So let's talk about Akasa Air's full medical procedure. What are their stays? How much does Akasa Air cost? And do we have to pay by our own? Our company will pay everything in detail. So please stay tuned. Before we start about medical procedure, let me tell you that we cannot give our medicals to any other labs. कंपनी जहाँ सजेस्ट करेगी हमें वहीं पे जाके ही हमारा मेडिकल्स देनी पड़ती है. We cannot go to any other labs and give our medicals. For an example, like Akasa Air अपनी medicals मेट्रोपोलिस से करवाती है या फिर अपोलो क्लिनिक से. तो in my case, I got 6 cities for my medicals: Bangalore, Mumbai, Delhi and Kerala, Pune, Chennai. Yes. और हमें अपनी मेडिकल्स मेट्रोपोलिस से ही करवानी पड़ती है. अगर आपकी सिटीज़ में मेट्रोपोलिस है देन वेल एंड गुड. अगर नहीं है तो कंपनी आपको जहाँ पे सजेस्ट करेगी आपको वहीं पे ही जाके देनी पड़ेगी. एंड डोंट वरी, आपको जब मेडिकल्स के लिए मेल आएंगे तभी आपके ईमेल में सारे फॉर्म अटैच होंगे जिसमें आपको मेट्रोपोलिस के सारे एड्रेस, डॉक्टर के कॉन्टैक्ट नंबर, एवरीथिंग आपको डिटेल में दी हुई रहेगी. सो प्लीज़ गो थॉरली. So that how much does Akasa Air costs for medicals? For medicals in Metropolis आपको टोटल 5,500 आपको पे करनी पड़ेगी. एंड जैसे मैंने कहा दैट आपको पे करनी पड़ेगी, दैट मीन्स कंपनी will not pay for your medicals. You have to carry your own expense और आपको खुद ही पे करनी पड़ती है for medicals. So medicals are divided into two parts. That is your class 1 medical and second is class 2 medical. Class 1 medicals, there are total 4 steps. That is, first comes your psychometric test, your online assessment. Second is your NOC, which means no objection certificate or character certificate. Third comes your full body medical checkup. And last, it comes your passport attestation. Now let's know that what is psychometric test. Psychometric test is nothing but it's an online assessment. आपकी ऑनलाइन टेस्ट होगी जिसमें आपको सारे अपनी पर्सनल हाइजीन के बारे में ही पूछे जाएंगे. दैट इज़ योर ट्रू और फॉल्स. इसमें आपको जब आपके ईमेल आएंगे फॉर मेडिकल्स, उसी में आपको साइकोमेट्रिक टेस्ट के लिए एक नंबर प्रोवाइड करी जाएंगे जिसमें आपको या फिर कॉल करना है या फिर यू हैव टू टेक्स्ट इन व्हाट्सएप. आफ्टर यू टेक्स्ट देम इन व्हाट्सएप दे विल आस्क यू टू सेंड देम योर डिटेल्स लाइक योर नेम, एज, योर ईमेल एड्रेस एंड दैट्स ऑल. और वो आपको एक अपॉइंटमेंट डेट देंगे. जिस दिन आपका अपॉइंटमेंट होगा फॉर योर साइकोमेट्रिक टेस्ट, उसी के ठीक 5 से 10 मिनट पहले आपको अपनी ईमेल पे एक लिंक प्रोवाइड करी जाएगी जिस लिंक पे आपको लाइक मिनिमम 550 to 570 क्वेश्चंस होंगे. दैट इज़ जस्ट योर ट्रू फॉल्स एंड यू डू नॉट हैव टू वरी. उसमें सब कुछ आपके बारे में ही पूछे जाएंगे एंड नो वन नोज यू बेटर देन योरसेल्फ. सो प्लीज़ घबराने की ज़रूरत नहीं है. सब आपको अपने बारे में ही पूछे जाएंगे. यू जस्ट हैव टू चूज़ विद इन इधर ट्रू और फॉल्स. दैट्स इट, साइकोमेट्रिक टेस्ट. और जब आपके साइकोमेट्रिक टेस्ट ख़त्म हो जाती है यू हैव टू सबमिट इट. और आपकी साइकोमेट्रिक टेस्ट 3 आवर्स की होती है. And after you complete your psychometric test, you have to WhatsApp them that you are done with your online assessment. और उसके कुछ मिनट या फिर कुछ घंटे बाद में they will do video call. और उस वीडियो कॉल में एक डॉक्टर रहेंगी या फिर रहेंगे. वो भी आपको सेम दे विल आस्क about your personal details, any personal questions related to you only. So do not have to worry. साइकोमेट्रिक टेस्ट बस इतना ही होता है. उसके लिए आपको 1000 रुपीज़ पे करनी पड़ती है जो कि बाद में रिम्बर्स हो जाती है. दैट मीन्स वो आपको रिटर्न हो जाती है इन द डे ऑफ योर ट्रेनिंग आफ्टर यू ज्वाइन. ठीक है. So that's it for your psychometric test. Now let's know that what is NOC. NOC means your no objection certificate. We can even call it your PCC, that is your police clearance certificate or character certificate. It is needed because they will know that if you have any past cases or anything due to which it may be harmful for the company. तो आपको अपनी लोकल पुलिस स्टेशन में जाके आपको NOC करवानी पड़ती है. एंड लेट मी टेल यू दैट सारे स्टेट्स के अपने अपने प्रोसीजर होते हैं फॉर NOC.
जैसे कई स्टेट में ऐसे होते हैं दैट यू हैव टू विजिट योर लोकल पुलिस स्टेशन, आपको एनओसी अप्लाई करनी पड़ती है। अप्लाई करने के कुछ दिन बाद पुलिस थाने से कुछ लोग आएंगे फॉर वेरिफिकेशन अबाउट आपके सारे लाइक आपके घर पे आएंगे। दे विल आस्क फॉर समथिंग योर पर्सनल लाइक योर ऑनरशिप ऑफ योर लैंड या फिर करंट बिल, ये सब आपको दिखानी पड़ती है सो दैट दे विल नो कि आपकी जो आपने जो एड्रेस मेंशन किया है वाइल अप्लाइंग और एनी ऑफ योर डॉक्यूमेंट्स की वो आपकी परमानेंट एड्रेस है या नहीं है। उसके लिए एनओसी ज़रूरी होती है। और बाकी स्टेट में लाइक इन माय केस फर्स्टली आई वेंट टू पुलिस स्टेशन, लेकिन उन्होंने कहा दैट नाउ डेज यू डोंट हैव टू विजिट पुलिस स्टेशन फॉर एनओसी, आप ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं। सो आई वेंट टू द साइबर कैफ़े, उन्होंने अप्लाई कर दिया ऑनलाइन। अप्लाई करने के कुछ दिन बाद आई रिसीव्ड एनओसी इन माई ईमेल। तो कई स्टेट में टाइम बहुत ज़्यादा लगता है एनओसी का। सो जैसे आपको मेल आ जाएंगे फॉर डॉक्यूमेंटेशन, आई सजेस्ट यू ऑल कि आप एनओसी के लिए अप्लाई कर दीजिए बिकॉज इट मे टेक टाइम। जब आपको ईमेल आएगा ना उसी वक्त ही आपको बोला दिया जाएगा कि एनओसी टू बी इशूड इमीडिएटली, क्योंकि उसके लिए टाइम लगता है। तो दैट्स इट। एनओसी मीन्स इट मीन्स योर कैरेक्टर सर्टिफिकेट या फिर योर नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, जिससे कि उनको पता चले कि आपने जो भी एड्रेस दिया है दैट इज़ योर परमानेंट एंड योर real address or not. That's it. Now let's move to the third step, that is your full body medical checkup. Many people may think that medical is too much tough, या फिर कई लोगों ने ऐसा भी बोला होगा दैट मेडिकल इज टफ, मेडिकल क्लियर करना उतना इजी नहीं होता है। बट लेट मी टेल यू, मेडिकल इज़ नॉट टफ एज वी थिंक बिकॉज लेट मी शेयर यू माई पर्सनल एक्सपीरियंस। मुझे भी बहुत ज़्यादा डर लग रहा था फॉर माई मेडिकल्स बिकॉज जब आपको ईमेल आएंगे फॉर मेडिकल्स दे विल गिव यू अ लॉन्ग लिस्ट ऑफ टेस्ट दैट यू हैव टू डू फॉर योर मेडिकल्स। उसमें काफ़ी सारे टेस्ट लिखे हुए रहते हैं, बट लेट मी टेल यू कि क्या क्या टेस्ट कराए जाते हैं। फर्स्टली इंस्ट्रक्शन में आपको बोला दिया जाएगा दैट यू हैव टू कैरी योर आइडेंटिटी, आपकी पासपोर्ट साइज फ़ोटोग्राफ, और आपको 12 आवर्स की फास्टिंग करनी होती है। उसके बाद जब आप जाएंगे दे विल टेक योर ब्लड सैंपल लेने के पीछे लाइक दे विल चेक योर शुगर, थायराइड एंड ऑल इन योर ब्लड टेस्ट सैंपल। तो उसके बाद में दे विल डू योर एक्सरे, ईसीजी, सोनोग्राफी एंड योर आई विजन टेस्ट, योर हियरिंग टेस्ट, योर थ्रोट, your tongue and all everything, full body medical checkup and your urine test plus your stool sample test, that is your toilet test। ये सारे टेस्ट होंगे। मेरे केस में सुबह को मेरा कराया गया था लाइक ब्लड सैंपल, सारे टेस्ट मेरी सुबह ही हो गई थी, बट सोनोग्राफी के लिए मुझे फिर से शाम को बुलाया गया था एंड रिपोर्ट मुझे उसी वक्त ही मिल गया था। एंड दैट्स इट फॉर मेडिकल, यू डू नॉट हैव टू वरी। मेडिकल्स में सिर्फ उतने ही होते हैं एंड डू नॉट वरी, मेडिकल क्लियर हो जाएगा, जैसे जैसे हो जाएगा, इट्स नॉट दैट टफ। ठीक है, दैट्स इट। एंड लेट्स टॉक द लास्ट स्टेप ऑफ योर क्लास 1 मेडिकल, दैट इज़ योर पासपोर्ट अटेस्टेशन। एनओसी के ही लाइन पे आपको लिखा हुआ रहेगा दैट पासपोर्ट अटेस्टेड ऑफ योर फर्स्ट पेज ऑफ योर पासपोर्ट एंड लास्ट पेज ऑफ योर पासपोर्ट। कॉपी में आपको किसी भी गैजेटेड ऑफिसर की सिग्नेचर चाहिए होती है, दैट इज़ कॉल्ड योर पासपोर्ट अटेस्टेशन। Personally, I'm telling you that even I don't know that who are the gazetted officers, and as per my knowledge, मैंने मुझे बाकी नहीं पता है, लेकिन मुझे इतना पता है कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल के एमबीबीएस डॉक्टर्स आर गैजेटेड ऑफिसर। और मैंने भी अपनी पासपोर्ट अटेस्टेशन बैंगलोर की गवर्नमेंट हॉस्पिटल से करवाई थी फ्रॉम एनी एमबीबीएस डॉक्टर, एंड इट मस्ट बी गवर्नमेंट हॉस्पिटल नॉट प्राइवेट। ठीक है, पासपोर्ट अटेस्टेशन के लिए आप ज़्यादा इधर उधर मत घूमिए, आप किसी भी अपनी गवर्नमेंट हॉस्पिटल पे जाइए आपकी लोकल एरिया की, वहाँ पे किसी भी एमबीबीएस डॉक्टर से पूछिए दैट आपको अपनी पासपोर्ट अटेस्टेशन करवानी है, तो वो आपको अपनी पासपोर्ट कॉपी पे सिग्नेचर करवा देंगे, सिग्नेचर कर देंगे। दैट्स इट फॉर योर पासपोर्ट अटेस्टेशन। नाउ लेट्स मूव टू क्लास 2 मेडिकल। क्लास 2 मेडिकल में आपकी कोई भी चेकअप नहीं होंगी। उसमें आपको क्या करना है, आपकी ईमेल में ही एक CA34 एंड CA35 का एक फॉर्म अटैच मिलेगा जिसमें 10 to 11 पेजेस होती है। एंड क्लास 2 मेडिकल्स के लिए भी आपको अपनी ईमेल पे ही कांटेक्ट मिल जाएंगे, इसमें आपको कांटेक्ट करना है एंड टेल देम कि आपको अकासा एरिक से आपको
उनका नंबर मिला है एंड यू हैव टू गिव योर क्लास टू मेडिकल्स। उसके बाद दे विल आस्क यू टू सेंड देम योर क्लास 1 मेडिकल रिपोर्ट। सारे मेडिकल रिपोर्ट्स आपको उनके व्हाट्सएप पे भेज देनी है। आफ्टर सेंडिंग दे विल चेक दैट वेदर इज देयर एनी फॉल्ट और नॉट, और सारी ओके होने के बाद दे विल आस्क यू टू विजिट देयर प्लेस विथ CA 34 एंड 35 की प्रिंट आउट पेजेस लेके आपको उनके पास जानी होगी। दे ही विल फिल योर फॉर्म्स एंड ऑल, ठीक है। वो सारे CA 34 35 के फॉर्म्स वो फिल कर देंगे एंड दे माइट चेक योर हाइट वेट एंड BMI, क्योंकि मेरी केसेस में चेक कराया गया था। एंड दे विल आस्क यू टू डू सम एक्सरसाइजेस, दे विल इवन चेक योर लाइक कलर ब्लाइंड टेस्ट। मेरी केस में वैसा हुआ था। एंड दैट्स इट फॉर क्लास 2 मेडिकल्स। उसमें आपकी कोई भी लाइक इंटरनल प्रॉब्लम्स कोई भी चेकअप नहीं करी जाएंगी। दे विल जस्ट फिल अप योर फॉर्म्स। सारे फॉर्म फिलअप कर देने के बाद में यू जस्ट हैव टू डू इज़ क्लास 1 मेडिकल्स NOC पासपोर्ट अटेस्टेशन, और क्लास 2 मेडिकल के वो फॉर्म के सारे फ़ोटो खींच के आपको एक ही PDF में सारे अपलोड करके कंपनी को भेज देनी है। दैट्स इट फॉर योर मेडिकल्स। एंड डू नॉट रिपीट माई मिस्टेक कि मैंने क्या किया था। मैंने पहले NOC का भेज दिया था PDF बना के, फिर मेडिकल्स का भेज दिया, फिर पासपोर्ट अटेस्टेशन, ऐसे किया था मैंने। प्लीज़ डोंट डू दैट। आप एक ही PDF में हैव पेशेंस। जब सारा आपका मेडिकल कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद अब एक ही PDF में आप सारे सारे रिपोर्ट अपलोड करके आप कंपनी को भेज दीजिए। उसके बाद में आफ्टर 1 वीक और विद इन 2 वीक्स वी विल सेंड यू एन ईमेल दैट इधर यू आर मेडिकल फिट और नॉट, बट 99% आप फिट ही आएगा आपकी रिपोर्ट्स, ठीक है। सारे आपको ईमेल आ जाएंगे विद इन 2 वीक्स। एंड दैट्स इट फॉर मेडिकल्स। एंड लेट मी टेल यू दैट मेरी मेडिकल्स हो चुकी है एंड आई हैव क्लियर्ड माई मेडिकल्स। मुझे मेडिकली फिट दैट इज़ फिट टू फ्लाई का मेल भी आ चुका है। एंड विद इन 2 वीक्स मुझे मेल आ गया था ऑफ माई मेडिकल्स एंड आई एम जस्ट वेटिंग फॉर माई जॉइनिंग लेटर। एंड जैसे मुझे जॉइनिंग लेटर आ जाएगा आई विल डेफिनेटली अपडेट यू गाइज। So please stay tuned, and if you find any kind of doubts then please let me know in my comment section. Stay safe, take care and best of luck. Bye bye.